बच्चों यहाँ पर देखो हमारे पास कितने सारे खिलौने हैं और ये हमारी जेसीपी। वाव, ये देखो यहाँ पर मट्टी पड़ी हुई है और यहाँ पर ये खड्डा है। आज हम इस खड्डे को भर देंगे जेसीपी की मदद से। इस ट्रक से मट्टी भर भर के हम इस खड्डे को भर देने वाले हैं। तो चलो बच्चों, ट्रक के अंदर फटाफट से मट्टी को भर लेते हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखो मट्टी भरी जा रही है हमारे ट्रक के अंदर। वाव, कैसे भर रही है हमारी जेसीपी मट्टी। ये देखो हमारा ट्रक भरने वाला है जल्दी ही। चलो इसको फटाफट से भर लेते हैं। हैन हैन, ये देखो ये देखो ये देखो ये देखो। वाव, कितनी बढ़िया जेसीपी है। ये भर गया हमारा ट्रक। चलो अब इसको लेकर चलते हैं गड्ढे के अंदर, इस मिट्टी को डालाते हैं। चलो हैन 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 हैन, चलो इसको ब्रेक लगा देते हैं। चलो अब इस ट्रक को इस गड्ढे के अंदर पलटा देते हैं। हैन हैन, ये देखो ये देखो ये देखो भाई। वाव, हमारे गड्ढे के अंदर मिट्टी डल चुकी है, ये देखो। चलो अब दोबारा से इस ट्रक को भर करके लेकर के आते हैं जेसीबी की मदद से। हैन हैन हैन। तो बच्चों यहाँ पर देखो दोबारा से फिर हम ट्रक के अंदर मिट्टी भर रहे हैं। ये देखो, वाव, हमारा ट्रक भरने वाला है। जल्दी जल्दी हम इसको भर लेते हैं। वाव, ये देखो कैसे भर गया हमारा ट्रक, ये देखो। चलो फिर से भरते की है जेसीपी यहाँ पर। ये भर दिया भाई, ये भर दिया। वाव, ये देखो ये भर चुका है हमारा ट्रक। चलो एक डंपर और इसके अंदर डाल देते हैं। ये डाल देते हैं इसके अंदर मट्टी का एक और जावा भर के इसके अंदर डाल देते। चलो हैन हैन, ये देखो भाई, ये देखो। वाव वाव, अमेजिंग। ये देखो हमारा ट्रक पूरा का पूरा लोड हो चुका है, भर चुका है। चलो इसको और लोड कर दें। हैन, अब देखो हमारा ट्रक पूरा भर चुका है। अब इसको लेकर चलते हैं। तो बच्चों चलो इसको लेकर चलते हैं। अब गड्ढे के अंदर इसको डालाते हैं। ओ भाई पलट रहा है, पलट रहा है। चलो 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 चलो। हैन हैन, ओ पलट रहा है भाई। चलो इसको यहाँ पर गड्ढे के अंदर डालाते हैं। ये रहा हमारा गड्ढा। चलो इसको बेक हटाते हैं और इसको गड्ढे के अंदर डाल देते हैं। हैन, पलटा देते हैं। चलो इसको ओ पलट गया भाई, पलट गया ट्रक। ये देखो, चलो इसको पूरा खाली कर देते हैं। ये पलट चुका है, पूरा का पूरा ट्रक खाली हो चुका है। अब इसको लेकर के चलते हैं जेसीपी के पास में। है, ये आ चुका है जेसीपी के पास में हमारा ट्रक। अब चलो इसके अंदर मिट्टी भरते हैं और फिर से इसको गड्ढे के अंदर डालाते हैं। ये रही है हमारी जेसीपी। मिट्टी भरना स्टार्ट करते हैं। हैन हैन हैन, ये देखो जेसीपी कैसे भर रही है। ये देखो भाई। वाव, कितने अच्छे तरीके से भर रही है जेसीपी। ये देखो, वाव, ये देखो हमारी जेसीपी कैसे भर रही है। वाव, जल्दी ही भरने वाला है हमारा ट्रक। फटाफट से भरवा देते हैं जेसीपी से इसको। हैन हैन, ओ भाई ओवरलोड हो रहा है ट्रक। चलो इसमें आगे की साइड में अब घेरते हैं। आगे की साइड में मिट्टी भरते हैं इसमें। ये देखो आगे की साइड में। हैन, अब हमारा ट्रक पलटेगा नहीं भाई। अब एक और डालते हैं इसके अंदर और फिर इसको लेकर के चलते हैं जहाँ पर इसको जाना है भाई। चलो चलो अब इसको लेकर के चलते हैं ट्रक को। हैन हैन, ये देखो ये जा रहा है ट्रक। ये जा रहा है भाई, ये जा रहा है, ये जा लिया। अब इसको डाल देते हैं। चलो ब्रेक हटा करके। हैन हैन हैन, चलो इसको यहाँ पर पलटा देते हैं। वाव वाव, ये पलट गया भाई। ये देखो कितना भर चुका है हमारा गड्ढा। चलो इसको फटाफट से भर देते हैं। ये देखो हमारा गड्ढा कितना भर दिया है ट्रक ने। चलो अब एक काम करते हैं, हम जेसीबी से ही इसके अंदर भर देते हैं मिट्टी फटाफट से। हैन, ये देखो ट्रक भर रहा है भाई। हैन, ये देखो। चलो देखो ट्रक हमारा लोड हो चुका है। अब इसको भी डालाते हैं। हैन हैन, ये देखो भाई, इसको बैग लगाते हैं और अब डाल देते हैं इसको। ये देखो हैन, पलटा देते हैं इसको। चलो पलट गया भाई। वाव, ये देखो भाई, ये देखो। वाव, मजा आ गया भाई।
ये देखो पलट चुका है हमारा गड्ढा, आधा आधा भर चुका है पूरा का पूरा। चलो अब इसको एक काम करते हैं, ट्रक को साइड में खड़ा कर देते हैं और जेसीबी से इसके अंदर गड्ढे के अंदर मट्टी भरते हैं। वो खड़ा हो गया हमारा ट्रक और यहाँ पर हमारी जेसीबी आ चुकी है। जेसीबी की मदद से मट्टी भरते हैं, नीचे गड्ढे को भर देते हैं फटाफट से। ये देखो हमारी जेसीबी कैसे काम कर रही है। वाह, बहुत काम की जेसीबी है। ये देखो हैन हैन। एक काम करते हैं, इसको घुमा लेते हैं। वाह, चलो फटाफट से हम जेसीबी की मदद से गड्ढे को भर देते हैं। हैन हैन। ओबे ये क्या हुआ, अभी तो ये मट्टी भी नहीं उठा रही है। वाह, अभी उठाने लग गई है। ये देखो भाई, ये देखो। ए हैन हैन कैसे भर रही है हमारी जेसीबी मट्टी। ये देखो, वाह अमेजिंग। वीडियो को लाइक करो बच्चों, लाइक करो, लाइक सब्सक्राइब करो। चलो ये देखो कैसी भर रही है मट्टी। वाह, ओ भाई ये तागा कहाँ से आ गया, ये कहाँ से आया है। चलो इसको साइड में निकाल देते हैं, इधर रख देते हैं इसको शेर के ऊपर है। वाह वाह, ये देखो वो गाड़ी निकल गई भाई, मट्टी के अंदर से गाड़ी निकल गई। वाह कितनी प्यारी गाड़ी है। चलो इसको एक काम करते हैं, इसको भी वहीं पर दाब देते हैं। वो डाल दिया हमने उसको भी वहीं पर दाब देते हैं। अब देखते हैं यहाँ से कुछ और निकलता है। चलो देखते हैं। हैन चलो यहाँ से खोद के देखते हैं कुछ निकलता है या फिर नहीं। वाह ये क्या है भाई, ये क्या है। वाह ये तो मिनी बस है, कितनी प्यारी बस है। चलो इसको भी सीधा कर देते हैं और इसको भी वहीं पर डाल देते हैं गाड़ी के पास में। वो देखो वह जा चुकी है वहाँ पर। अब और कुछ देखते हैं। वाह ये क्या निकला, ये तो हेलीकॉप्टर है। वाह, चलो इसको भी सीधा करके वहीं पर डाल देते हैं। ये देखो वहाँ पर जा चुके हैं भाई हेलीकॉप्टर, गाड़ी, बस। ये क्या, ये भी बस है भाई। वाह, दो बस निकल गई यहाँ से तो भाई। ये देखो, चलो इसको भी डाल देते हैं। ये देखो बच्चों, चलो इसको गड्ढे को पूरा फटाफट से बंद कर देते हैं। उन गाड़ियों को भी अंदर ही बंद कर देंगे भाई। ये देखो, वाह अमेजिंग। तो अब देखते हैं यहाँ पर क्या निकलता है। वाह, ओ ये गाड़ी निकल गई भाई, रेड गाड़ी, एम्प्टी टॉयज लैम्बोर्गिनी। वाह ये देखो कितनी प्यारी गाड़ी है। चलो इसको भी डाल देते हैं। अब देखो कितने टॉयज हो चुके हैं यहाँ पर। अब देखो इनको बंद कर देते हैं, चलो फटाफट से इनको बंद कर देते हैं। ये देखो, तो चलो इस गड्ढे को पैक कर देते हैं। वाह ये देखो हमने गड्ढा बंद कर दिया है, उन गाड़ियों को वहीं पर दाब दिया है। वाह ये देखो अमेजिंग। बच्चों लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो बच्चों।